हे फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू मनाली व्लॉग डे 3। तो आज हम सब रेडी होकर बैठ चुके हैं गाड़ी में और जा रहे हैं हम वाटरफॉल जिसका नाम है सजला वाटरफॉल। तो आप जैसे सभी देख सकते हो हम पहुंच चुके हैं वाटरफॉल की लोकेशन पर। तो आपको दिखाते हैं हम इसका व्यू। बता रहे हो अरे पैर धो के देख ले पहले पैर धो के देख ले बाद में देख ले होना। अरे भैया नवे पैंट फोल्ड कर अपनी। सिर्फ ऐसे आ जाओ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो हम पहुंच चुके हैं सजला वाटरफॉल और यहाँ का जो पानी था वो इतना ठंडा था, बर्फ़ से भी ज़्यादा ठंडा। और यहाँ का जो था सभी जो टूरिस्ट आए थे वो पानी में ही अपने टेबल लगाकर बैठे हुए थे और जो कि ये नज़ारा बहुत ही अच्छा लग रहा था। जैसे कि आप देख सकते हो ये पानी कितना ही अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर खाने पीने का भी बहुत अच्छा अरेंजमेंट था। जो भी टेबल लगे हुए थे पानी में तो वहीं पर ही सबको खाने पीने की चीज़ें अवेलेबल हो रही थी। यहाँ तक कि जो कोल्ड ड्रिंक की केन्स थी वो भी पानी के अंदर रखी हुई थी ठंडी होने के लिए। यहाँ पर फ्रिज की भी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि पानी ही इतना ठंडा था कि वहीं से निकाल कर लोग अपनी कोल्ड ड्रिंक वगैरह ले रहे थे। ये देख सकते हो आप। शर्ट पे क्यों गिरा रहा यार? और क्या? तो यहाँ पर पानी में हमने 2-3 घंटे बहुत अच्छे से एंजॉय किए। हम पानी में ही खेलते रहे। बहुत अच्छी सी हमने फ़ोटोज़ वीडियोज़ बनवाई और साथ में हमने खाना पीना भी यहीं पर किया और काफ़ी देर एंजॉय करने के बाद हम यहाँ से निकल पड़े।
हम वापस आ गए फैमिली के लिए शॉपिंग घूम फिर कर हमारी मेन पार्टी शॉपिंग क्या होगी? हम जाएंगे मार्केट मार्केट। और अब हम करेंगे अपने लिए। और तो फ्रेंड्स अब हम शाम को निकल पड़े थे अपनी शॉपिंग के लिए, वहाँ की लोकल मार्केट में घूमने के लिए। बहुत सारी चीज़ें थी वहाँ पर देखने के लिए, और वहाँ पर हम मार्केट में गए और हमने वहाँ पर बहुत सारी शॉप्स देखी, जैसे कि आपको मैं दिखा रही हूँ। ये सारी शॉप्स वहाँ की मार्केट की ही हैं, और इसके अंदर ही एक और मार्केट भी थी जहाँ पर सभी हमारे कपड़े, वुलन कपड़े, पोंचू, शॉल, सब कुछ वहाँ पर अवेलेबल था। तो हमने सब शॉप्स घूमे और हमें जो जो ज़रूरत की हमारी चीज़ें थी हमने वहाँ से परचेज़ की। तो ये है उसके अंदर एक और मार्केट, उसकी हैंडक्राफ्ट मार्केट थी ये। आज भी ऊपर देखो पोंचू छोटे बच्चों के लिए। हाँ ये भी देखो डिजाइन अच्छे लग रहे हैं, ये वाले है ना? नहीं नहीं ये दो है मेरे पास। और अपनी शॉपिंग करने के बाद हमने वहाँ के लोकल कॉस्ट्यूम पहनकर अपनी कुछ पिक्स खींची और वीडियो बनाई, जो कि बहुत ही अच्छी लग रही थी। और इसके बाद जब हम अपने होटल पहुँचे तो हमें पता चला कि हमारे होटल में गेम जोन भी है। तो हम सभी बच्चे वहाँ पर बच्चों को लेकर खेलने चले गए गेम जोन एरिया, वहाँ पर बॉल करने, और वहाँ पर मैच लगाए। बहुत सारी गेम्स भी थी जो हमने वहाँ पर खेली। कुछ जगहें सिर्फ अपनी खूबसूरती के लिए याद नहीं रहती, बल्कि वहाँ बिताए हुए लम्हों की वजह से हमेशा दिल के करीब रहती हैं। मनाली की ये रात जो हमने स्पेशल अरेंज करवाई थी बोनफायर के लिए पहाड़ों में अपनों के साथ, ये सब मिलकर हम एक पल ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत यादों में से एक बन गया है। अगर ज़िंदगी में कभी सुकून ढूंढना हो तो शायद ऐसी किसी पहाड़ी रात में बोनफायर के सामने बैठ जाना चाहिए, और जब अपनों का साथ हो तो ख़ासकर ये बहुत ही स्पेशल बन जाता है। तो ऐसी ही एक रात जब हमने होटल में बोनफायर का अरेंज किया और सब ने मिलकर अपने अपनों के साथ हमने ये रात बिताई, और खूब हमने नाचे गाए, खाया पिया, एंजॉय किया, और ये रात हमारे लिए ज़िंदगी भर के लिए एक अच्छी रात, एक यादगार रात बन गई। So high, feet on the ground, but I still get by.
Rules were made for someone else to try, but not me, not me. They said slow down, son, take your time, but I was born running every stop sign. Sky is the limit, no chance to hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky is the limit, I'm out of control tonight. Every doubt just feeds the flame. Every scar reminds me why I came. I've been broke, I've been blessed, carry faith in an empty chest till now. The stars are down like good old friends, saying, boy, don't stop where the sky just ends. Sky is the limit, no chance to hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky is the limit, I'm out of control tonight. तो बहुत देर डांस करने के बाद, नाचने गाने के बाद हम सब थक चुके थे और हम सबको लग गई थी भूख। तो रात के 10 बज चुके थे, तो हमने होटल में ही अपना डिनर किया सब ने मिलकर। तो डिनर करने के बाद हम सबको मीठा खाने की क्रेविंग हुई, तो हम सभी ने प्लान बनाया माल रोड जाने का। तो सभी हम लेडीज़ गई माल रोड आइसक्रीम खाने के लिए। I got my head in the clouds, so तो ये था हमारा मनाली में डे 3, जो हमने बहुत ही यादगार बनाया जिसे, और बहुत ही इन्जॉय किया। होप आपको भी हमारी वीडियो पसंद आई, तो उसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं हमारे मनाली के डे 4 के व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।